रानो चिड़िया और कालू कौवा आज जंगल में बैठकर बातें कर रहे थे। अरे कालू कौवे, आज तो बहुत ज्यादा गर्मी पड़ रही है। मुझे तो बहुत ज्यादा गर्मी लग रही है। मैं तो आज नहाने जाऊंगी। अरे रानो चिड़िया, मेरा भी नहाने का दिल करता है, पर घर में नहीं, बहुत बड़े तालाब में। काश इस जंगल में भी कोई तालाब होता, मैं तो बड़े मजे से नहाता, बड़ा मजा आता मुझे। वाकई कालू कौवे, तुम्हें जंगल के तालाब के बारे में नहीं पता? अरे रानो चिड़िया, नहीं नहीं, कसम से मुझे नहीं पता किसी तालाब का। कौन सा तालाब? क्या इस जंगल में भी कोई तालाब है? अगर है तो मुझे बताओ, मुझे भी वहाँ पर नहाने जाना है। अरे कालू कौवे, मैं तुम्हें बताती हूँ। जंगल के पीछे एक बहुत बड़ा तालाब है। सब पक्षी शाम को वहाँ पर नहाने जाते हैं। क्या कहा? जंगल के पीछे? अरे रानो चिड़िया, मेरी तो लॉटरी निकल गई। अब मजा आएगा गर्मियों का आए। फिर शाम को कालू कौवा उस तालाब पर चला जाता है। वो तालाब बहुत बड़ा था। कालू कौवा उस तालाब पर जाकर बैठ जाता है। अरे कितना बड़ा तालाब है, मुझे इसके बारे में अब तक पता क्यों नहीं चला? नहीं तो मैं पिछली गर्मियों को भी यहाँ आ जाता। 1 साल हो गया मुझे इस जंगल में आए हुए, लेकिन मुझे अभी भी जंगल का पता नहीं चला सही तरीके से। चलो अब मैं इसमें नहाना शुरू करता हूँ, बड़ा मजा आएगा। अरे वाह वाह, अरे वाह, पानी में नहाओ, बड़े मजे करो। गर्मियों में तो नहाना चाहिए, नहाओ, मजे करो। अरे वाह, मजा आ गया। रानो चिड़िया भी नहाने के लिए तालाब की तरफ चली जाती है। मैं ऐसा करता हूँ, इस तालाब में अब किसी को आने नहीं दूंगा। अगर कोई आना चाहेगा तो उससे पैसे लूंगा, क्योंकि इस जंगल में कोई पक्षी इतना ताकतवर नहीं है कि वो मुझसे पंगा ले सके। मेरा तो कारोबार मस्त चलेगा गर्मियों में, और मुझे सर्दियों में जरा मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अरे वाह कालू, कितना तेज दिमाग है तेरा। थोड़ी देर बाद ही रानो चिड़िया भी तालाब पर आ जाती है। कालू कौवे, और सुनाओ, इस तालाब में नहाने का मजा आ रहा है ना? अरे रानो चिड़िया, मुझे इस तालाब में नहाने का मजा तो बहुत आया, पर आइंदा के बाद इस तालाब में कोई नहीं नहाएगा सिवाय मेरे। अगर किसी को नहाना है तो उसे मुझे पैसे देने पड़ेंगे। आइंदा के बाद ये तालाब मेरा है और यहाँ पर कोई नहीं आ सकता, ठीक है? तुमने क्या कहा कालू कौवे? तुम आइंदा के बाद किसी भी पक्षी को इस तालाब पर नहीं आने दोगे? पर ये तालाब तो सब पक्षियों का है कालू। अरे रानो चिड़िया, मेरी बात सुनो। और पक्षी क्या, आज के बाद मैं तुम्हें भी इस तालाब में नहीं आने दूंगा। तुम समझ गई हो ना? अरे कालू कौवे, मैं तो नहीं जाने वाली। जितना हक तुम्हारा है इस तालाब पर, उतना ही हक मेरा भी है। मैं तो नहीं जाने वाली कालू। रानो चिड़िया, इसको धमकी समझो या और कुछ? अगर तुम अब यहाँ से नहीं गई तो मैं तुम्हारा वो हाल करूँगा कि तुम अपनी शीशे में शक्ल भी नहीं देख पाओगी, समझी ना? अगर तुम्हें अपनी जान प्यारी है और अपनी शक्ल प्यारी है तो यहाँ से अपनी शक्ल लेकर गायब हो जाओ। अरे कालू कौवे, तुम बहुत बुरे हो, तुम बहुत दुष्ट हो। इस तालाब पर सब पक्षियों का हक है, सिर्फ तुम्हारा नहीं है कालू कौवे। बेचारी रानो चिड़िया मायूस होकर वहाँ से चली जाती है। ये तालाब मेरा है और मेरा ही रहेगा, इसमें मैं किसी को नहीं आने दूंगा। सब जंगल के पक्षी मुझसे डरते हैं, कोई भी मुझसे पंगा नहीं लेगा। रानो चिड़िया सबको बता देगी और सब में मेरा डर फैल जाएगा। अरे रानो चिड़िया, गर्मी का मौसम आया हुआ है और मुझे भी बहुत गर्मी लग रही है। मैं सोच रहा हूँ मैं नहाने के लिए तालाब पर चलता
हूँ उस तालाब पर, वो जो जंगल के पीछे नहीं है वहाँ जाऊंगा मैं। अरे मिट्ठू तोते, तुम आज शाम को वहाँ पर नहाने मत जाना। उस कालू कौवे ने उस तालाब पर कब्जा कर रखा है, तुम वहाँ पर मत जाना। अरे रानो चिड़िया, भला उस तालाब पर कोई कब्जा कर सकता है क्या? वो तालाब भला किसी का है? कालू कौवा उस पर कब्जा नहीं कर सकता, तुम देख लेना। अरे कालू कौवे, मैंने क्या सुना है कि तूने इस तालाब पर कब्जा किया हुआ है और तू इस तालाब पर किसी को आने नहीं देता। देख, मैं यहाँ पर नहाने आया हूँ, पर तू मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, समझा ना? और मिट्ठू तोते, मैंने पहला पक्षी देखा है अपनी जिंदगी में जो अपनी मौत को कह रहा है कि मौत आज और मेरे गले लग जा। अगर तू अभी यहाँ से नहीं गया तो फिर देख लेना, तेरी तो शामत आ जाएगी और तेरा मैं वो हाल करूंगा कि तू सारी जिंदगी याद रखेगा। अरे कालू कौवे, मेरी बात सुन, मैं तेरी इन बचकाना धमकियों से डरने नहीं वाला। ये धमकियां तो बच्चों को लगाया कर उन्हें डराने के लिए, मैं नहीं डरने वाला। और मैं अब यहाँ पर नहाऊंगा और तू मेरा कुछ नहीं कर सकता। कालू कौवा मिट्ठू तोते का पीट पीट कर बुरा हाल कर देता है। चारे मिट्ठू तोते को तो वहाँ से भागना पड़ जाता है। बड़ा आया इस तालाब में नहाने वाला, अब मार खाई है ना, अब आइंदा के बाद इसकी हिम्मत नहीं होगी मेरे सामने जबान लड़ाने की। अब ये तालाब मेरा है, इस पर मैं राज करूंगा। मेरी इजाजत के बगैर कोई मेरे तालाब से थोड़ा सा पानी भी नहीं ले सकता। मैं इस तालाब का राजा हूँ, मैं राजा हूँ इस तालाब का, कोई नहीं आ सकता। हाँ, ये कालू कौवा, इसने मुझे नहाने ही नहीं दिया। मेरा तो बहुत दिल कर रहा था कि मैं इस तालाब में जाकर नहाऊंगा, डुबकियां लूंगा और बहुत मजा आएगा मुझे, पर क्या ही कर सकते हैं, मैं उस कालू कौवे से पंगा भी तो नहीं ले सकता। मैं ऐसा करता हूँ, अपने घर चलता हूँ और जाकर वहाँ नहाऊंगा। अरे मुझे आज तो बहुत ज्यादा गर्मी लग रही है, मैं ऐसा करती हूँ, जो जंगल के पीछे तालाब है ना, वहाँ पर नहाने चली जाती हूँ। तालाब पर नहाने चली जाती है, वहाँ पर कालू कौवा भी होता है। अरे कालू कौवे, मैंने तो सुना है कि तू इस तालाब पर कब्जा करके बैठा है और जंगल के किसी भी पक्षी को इस तालाब में नहाने नहीं देता। झील दी, यह तालाब मेरा बाप मेरे लिए छोड़कर गया था। अगर आपको इस तालाब में नहाना है तो आपको मुझे पैसे देने होंगे। ये तालाब मेरा है क्योंकि मेरे बाप के जाने के बाद इसका मालिक मैं हूँ। कालू कौवे का मार मार कर बुरा हाल कर देती है। मैं सब समझ गया, मुझे सब समझ लग गई है कि मैं आइंदा के बाद इस तालाब पर नहीं आऊंगा। आप फिक्र मत करें, आपको नहाना है तो नहाए, सब जंगल के पक्षी नहा सकते हैं, मैं आइंदा के बाद नहीं आऊंगा। तो दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी दूसरों का हक नहीं छीनना चाहिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।